हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। आशा करूँगा बहुत अच्छे होंगे और अच्छे रहोगे। तो ये देखिए दोस्तों, हमारे पास जैबरॉन का होम थिएटर आया जो कि ओरिजिनल है। हम आपको दिखाते हैं। ये 10 से 12 हज़ार तक के आ जाते हैं। दो इसके दो सेट होते हैं। ये पूरा एक सेट होता है दो उसका। एक में पूरा सप्लाई अप्लाई दिया जाता है, एक सीधा जो होता है पीकर ही आता है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, हम ये वैसे ऑन कंडीशन में आप देख सकते हो। यहाँ पर मैं आपको चलाकर भी दिखाऊंगा इसमें दिक्कत क्या है। दिक्कत आप देख सकते हो, आपने थंबनेल में देख लिया होगा दिक्कत क्या है। दिक्कत नहीं क्या है, देखो स्टे बाय स्टे से यहाँ देखिए, स्टे बाय स्टे से चेक करेंगे हम। आप देख सकते हैं यहाँ पर। तो यहाँ देखिए, तो यहाँ पर देखिए मैं ब्लूटूथ मोड पर लगाता हूँ और आपको चलाकर दिखाता हूँ इसमें बेस चल रही है या नहीं चल रही है। तो देख सकते हो आप। तो एक बार हम आपको देखें दोस्तों, अब चलाकर दिखाते हैं। तो यहाँ पर सुन सकते हो आप। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर देखिए आप सुन सकते हो कैसी आवाज़ आ रही है। बहुत धीमी धीमी है, बिल्कुल अब बेस बिल्कुल नहीं दे रहा है। आप बेस सुन सकते हो बिल्कुल आराम से। तो दोस्तों हम इसकी पूरी कंडीशन बताएंगे, पूरा फुल नो इन्फॉर्मेशन बताएंगे इसमें दिक्कत क्या है और किस वजह से आती है इसमें और कैसे कैसे आती है। आप देख सकते हो, सुन भी सकते हो। यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं चल रहा है, यहाँ पर देख सकते हो आप। तो दोस्तों हम आपको इसमें पूरी कंडीशन बताएंगे इसमें दिक्कत क्या हो सकती है क्या नहीं। तो पहले हमें देखनी है वोल्ट पूरी बननी है, प्रॉपर नहीं बन रही है। और उसके बाद देखते हैं, क्या पता जो इसमें ट्रांजिस्टर लगे होते हैं वो शॉर्ट हो रहे हो या कुछ भी दिक्कत हो रही है उसमें। देखते हैं हम, क्या पता कुछ शॉर्ट हो या वोल्टेज नहीं जा रही, वहाँ तक पहुँच नहीं रही है। तो जल्दी से हम पेज खोलते हैं इसके। पेज खोलने के बाद आपको अंदर से दिखाएंगे। ये जैब्रोनिक का ओरिजिनल, बिल्कुल ओरिजिनल होम थिएटर है। आप देख सकते हो, इन्हें टावर बोलते हैं दोस्तों। तो जल्दी से खोल लेते हैं हम। तो ये देखिए दोस्तों, हमने खोल लिया। यहाँ पर देखिए दोस्तों, इसका जो वो मदर बोर्ड है यहाँ पर देख सकते हो। ये देखिए दोस्तों, मैं पहले आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर पहले भी रिपेयर हुआ हुआ है, देख सकते हो आप। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर रेजिस्टेंस भी लगे, यहाँ पर पहले भी रिपेयर हो चुका है ये। तो इसमें दिक्कत क्या है आपने सुन भी ली होगी। और बेस बिल्कुल भी नहीं चल रही है। आप देखें, यहाँ पर देख सकते हो आप। इसमें देखिए दोस्तों, चार ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं जो कि 2 NPN है, 2 PNP है। यहाँ पर देख सकते हो, और छोटे भी यहाँ पर लगे हुए हैं। आपको मैं दिखाता हूँ अच्छी तरीके से, यहाँ पर देख सकते हो। तो दोस्तों जो हमें सबसे पहले हमें क्या क्या चेक करना होता है, सबसे पहले हमें चेक करना होता है वोल्टेज पूरी बन रही है उस पर, वहाँ तक पहुँच रही है या नहीं पहुँच रही है। और उसके बाद फिर देखते हैं हम शॉर्टिंग, जो शुरू में ही शॉर्टिंग दिखा रहा है वो तो पता ही है हाँ भाई शॉर्टिंग दिखा रहा है तो उसमें ही पहले ही पता लग जाएगा शॉर्टिंग है या नहीं है। तो उस कंडीशन में तो शॉर्ट, जैसे कि सीरीज बोर्ड में लगाओगे तो सीरीज बोर्ड में पता लग जाएगा। बल्ब अपना आप ही गिलो हो जाएगा तो पता लग जाएगा कि हाँ जी इसमें बिल्कुल शॉर्टिंग है। और नहीं होया तो फिर वोल्टेज चेक करनी है हमें। तो देखिए दोस्तों, मैं आपको वोल्टेज चेक करा के दिखाता हूँ। यहाँ पर देख सकते हो जो कैपेसिटर, जो सब ट्रांसफार्म देख रहे हो, इसकी मैं पहले वो दिखाता हूँ वोल्ट कित आ रही है नहीं आ रही है प्रॉपर पूरी। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, मैं देखिए DC वोल्ट AC वोल्ट पे लगाता हूँ, सॉरी 200 AC वोल्ट पे लगा लिया। मैं पहले इसे मल्टीमीटर रख लेता हूँ अच्छे से और आपको चेक करा कर दिखाऊंगा इसमें वोल्ट बन रही है नहीं, प्राइमरी में जो ट्रांसफार्मर लगा है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों 22 वोल्ट आ रही है। यहाँ पर भी देखिए दोस्तों 22 आ रही है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर पूरी आ रही है 45, तो 22 आ रही है अच्छे तरीके से। और 909 देखिए दोस्तों वोल्ट सही आ रही है, देखिए। तो यहाँ चेक करता हूँ मैं, देखिए 22। तो दोस्तों यहाँ तक तो वोल्टेज पूरी आ रही है यहाँ पर। तो यहाँ पर मेन कैपेसिटर पे हम देखें दोस्तों, DC में चेक करेंगे। मेन कैपेसिटर पर DC वोल्ट आती है। तो यहाँ पर देखिए हम, यहाँ पर देख सकते हो 28 वोल्ट, मतलब कि 30-28 वोल्ट सही बना रहा है। यहाँ पर देख सकते हो आप, यहाँ तक तो वोल्टेज आ रही है। और तो अब हम क्या करेंगे, जो मेन कैपेसिटर जो ट्रांजिस्टर लगे हैं उस पर चेक करेंगे। जो उसकी कलेक्टर जो कलेक्टर है उसकी उस वाली उस पर लैग पर चेक करेंगे वोल्टेज बन रही है या नहीं बन रही है। तो दोस्तों इसमें बेस कलेक्टर एमीटर होता है। जो बेस होता है वो तो सिग्नल के लिए होता है, और जो कलेक्टर होता है वो उस पर आओ
इनपुट होती है वोल्टेज, और जो एमीटर होता है उस पर आउटपुट होती है वोल्टेज। तो देखिए दोस्तों हम आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो आप। तो हम जो बड़े वाले 4 ट्रांजिस्टर लगे हैं, वे ट्रांजिस्टर जो हैं हम चेक करेंगे। यहाँ पर देखें माइनस वोल्टेज और प्लस वोल्टेज उन पर आनी चाहिए, जब ही चलेगा वो। फिर उसके बगैर नहीं चलने का। जब वोल्टेज नहीं आई तो वो बिल्कुल नहीं चलने का। तो यहाँ पर देखें, यहाँ पर प्लस वोल्टेज आ रही है, हम आपको दिखाते हैं। यहाँ पर देखें, और यहाँ पर देखें माइनस वोल्टेज प्रॉपर आ रही है। यहाँ पर देखें, तो आगे चलते हैं। यहाँ पर देखें माइनस वोल्टेज और प्लस वोल्टेज। तो दोस्तों जो ये प्लस जो बीच वाले देख रहे हो, इस पर माइनस आ रही है, और जो बराबर में लगे हो एक पहल का और जो सबसे लास्ट का, वहाँ पर आ रही है प्लस वोल्टेज। तो इसमें NPN जो बीच वाले हैं PNP है, और जो साइड वाले हैं NPN है। मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर देख सकते हो। तो यहाँ पर एक बार जो अब तो यहाँ तक वोल्टेज सही आ रही थी, तो हम इसकी शॉर्टिंग चेक करते हैं। शॉर्टिंग क्या चेक करते हैं, यहाँ पर 400 से ऊपर आनी चाहिए रीडिंग, तो सही होगा ना। इसमें बीप साउंड बोलना चाहिए, तो बीप साउंड बोलेगा तो ख़राब है, जो नहीं बोला तो ठीक है। और फिर भी हाफ शॉर्ट कैसे पता लगता है, हाफ शॉर्ट ऐसे पता लगता है 400 से नीचे होगी तो हाफ शॉर्ट है, और इसे निकाल कर चेक करेंगे ठीक है या नहीं है। तो यहाँ पर देख सकते हो अभी तो 2 ठीक है, ये भी ठीक है। तो सबसे लास्ट का करते हैं। तो ये भी देखिए दोस्तों, ये भी ठीक है प्रॉपर, ये भी ठीक है। तो दिक्कत क्या है, हम आप ये वाले छोटे वाले ट्रांजिस्टर ये भी ख़राब हो जाते हैं। यहाँ पर देखिए, हम इसमें भी शॉर्टिंग दिखा दूँ मैं। छोटे वाले जो बेस के लिए, जो ये छोटे वाले ट्रांजिस्टर देख रहे हो, ये सिग्नल देते हैं वो चलाने के लिए। तो यहाँ पर देख सकते हो ये भी ठीक है, और ये भी ठीक है। देखिए दोस्तों, तो यहाँ पर भी ये चारों, ये जो 4 छोटे हैं 4 बड़े हैं, ये भी ठीक है। ये सारी चीज़ ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर देख सकते हो यहाँ रेजिस्टेंस लगी, यहाँ से सीधा यहाँ पर गया है। और उसके बाद हम आपको एक बार चला कर दिखाते हैं एक बार, फिर उस कंडीशन देखेंगे इसमें क्या दिक्कत है। एक बार हमें गौर से ध्यान से देखना चाहिए कि दिक्कत कहाँ है, और क्या कुछ गर्म हो रहा हो या कुछ भी दिक्कत हो, वो बहुत ज़रूरी चेक पहले देखना चाहिए कहाँ फॉल्ट है कहाँ नहीं। फिर देखिए दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हो आप। यहाँ पर देखिए मैंने ये जो बेस का जो वायर लेकर तो मैंने निकाल दी, और फिर लगा कर दिखाता हूँ मैं आपको। यहाँ पर देखिए, तो यहाँ पर देख सकते हो मैं एक अलग से लेता हूँ पीकर, जो है हमारे पास कॉलम है उसके वायर है। यहाँ पर देख सकते हो जो आउटपुट है, जो दूसरे वाला पीकर लगता है, जो यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर तो आ रही है, जहाँ पर आउटपुट दूसरी साइड जो कि दूसरी कॉलम लगती है वहाँ पर तो आ रही है, पर जो बेस वाली है बेस के लिए नहीं आ रही। तो बेस में नहीं आ रही, वैसे तो आउटपुट हो रही है। यहाँ पर देखिए हम जो एमीटर है, जो एमीटर की जो चेक करके देखते हैं, यहाँ सुन सकते हैं यहाँ पर अच्छे से बज रहा है, पर यहाँ पर जो बेस है वो बेस नहीं चल रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर देख सकते हो, ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो है इसका प्रिंट भी फट रहा है। यहाँ पर देख सकते हो, मैं एरो का निशान दिखा रहा हूँ। यहाँ पर देखिए ये बीच वाली लेग जो है, यहाँ पर एक फटा हुआ है, यहाँ पर हिल रहा है ये वाला ट्रांजिस्टर, आप देख सकते हो। यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये हिल रहा है। तो दोस्तों इसमें कुछ नहीं है, बस में क्या हमें पहले सबसे पहले हमें चेक करना होता है वोल्ट कहाँ पर कितनी बननी है कहाँ नहीं। तो बस जो ट्रांजिस्टर है उन पर भी वोल्टेज प्रॉपर आनी चाहिए। तो देखिए दोस्तों, ये जो इसका जो लैग टूटी हुई है, यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो जंपर से टूटा हुआ है, यहाँ से गया, देखिए दोस्तों ये वाला यहाँ से सीधा जो दूसरे वाला जो ट्रांजिस्टर है, यहाँ पर देखिए सीधा इसे यहाँ पर गया है। तो यहाँ से सीधा यहाँ से टूटा हुआ है। इसमें देखिए दोस्तों कैसा फॉल्ट था। तो दोस्तों फॉल्ट होता है, कहीं से भी कैसे भी हो जाता है, एक ज़रा से भी कहीं से भी तार टूट जाता है, वहाँ से कुछ भी चीज़ हो वो बंद हो जाती है। इसलिए हमें दोस्तों बहुत अच्छी तरीके से देखना होता है। तो दोस्तों हम इसमें पहले जंपर कर लेते हैं। जंपर करने के बाद आपको चलाकर दिखाते हैं चल रहा है या नहीं चल रहा। फिर भी नहीं चला तो देखते हैं आगे कंडीशन में कुछ दिक्कत है नहीं। तो यहाँ पर देखिए हम हाथ लगा के देखते हैं यहाँ पर साउंड आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर देखिए साउंड आ रहा है अच्छी तरीके से। मैं आपको एक बार बजा कर दिखा देता हूँ, चला कर दिखा देता हूँ।
no rest, echoing around these walls, fighting to सुन सकते हो create दोस्तों, this यहाँ पर देखो अच्छी तरीके से चल चुका है। यहाँ पर सिर्फ क्या हो रहा है, यहाँ पर जो एक जंपर है मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर एक जो यहाँ पर एक यहाँ से जो है ये जो ट्रांजिस्टर का ये वाला जो है ये फटा पड़ा था बिल्कुल, जो बीच वाली लैग है इसकी। यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये अच्छी तरीके से चल चुका है। यहाँ पर देख सकते हो, मैं एक बार पीछे और दिखाना चाहता हूँ, ये बेस वाला देख सकते हो। देखिए अच्छे तरीके से चल चुका है ये। बस दिक्कत क्या थी, एक जो जो इसके यहाँ पर लैग टूटी हुई थी, जो इसकी छोटे वाले ट्रांजिस्टर की थी, वो टूटी हुई थी। तो ये प्रॉपर चल चुका है अच्छी तरीके से, इसमें दिक्कत कुछ नहीं है। वोल्ट भी हमने आपको चेक करा कर दिखा दी, तो हमने सब चीज़ हमने आपको अच्छी तरीके से चला कर भी दिखा दी, और बहुत अच्छी तरीके से मतलब वोल्टेज भी कितने आने चाहिए, कहाँ पर कितने होने चाहिए, वो सब अच्छी तरीके से बता दें हम आपको। बस इसमें दिक्कत क्या थी, जंपर की थी। तो दोस्तों आज के लिए इतने दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।